दैनिक सवेरा देख लो तुसीं तां मैं मसिंग दीपाल पी ए जू लुधियाणा दे विच होण वाली महा डिबेट दे विच महज कुछ ही मिंट का समा जिहड़ा कि बचिया तां सिद्धियां पी ए जू दे बाहर दीआं तस्वीरां तुहाडे नाल सांझियां कर रहे हैं, तो लाइव तस्वीरां तुहाडे नाल सांझियां कर रहे हैं जिते कई जिहड़े कि पार्टियां दे आगू जिहड़े कि पहुंचते हुए नज़र आ रहे हैं। हालांकि जेकर डिबेट नूं लै के सस्पेंस की गल करीए तां लगातार बरकरार सीगा। कांग्रेस के प्रधान राजा विड़िंग दे वल्लों कुछ शर्तां रखियां गईआं सन पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत मान दे उत्ते, तो जेकर शर्त मानते हैं तो उस तो बाद इस डिबेट का हिस्सा बनने नहीं तो नहीं बनने। तो अकाली दल की जेकर गल करिए अकाली दल के वलों भी बिक्रम मजीठिया कल पीसी करते हैं, तो उन्होंने वलों साफ कर दिया जाता है कि अकाली दल का कोई भी जिहड़ा कि नुमाइंदा इत्थे नहीं पहुँचेगा। हालांकि लुधियाना तो अकाली आगू हरीश राय टांडा ने वो इत्थे पहुँचते हैं तो इत्थे प्रदर्शन करते हुए भी नज़र आए थे। तो नाल दी नाल जेकर भाजपा की गल करिए पंजाब भाजपा प्रधान सुनील जाखड़ का सस्पेंस है जिहड़ा कि वह भी लगातार बरकरार सीगा, पर हो सकता सीगा कि सुनील जाखड़ जिहड़े कि डिबेट दे विच पहुँचदे, पर डिबेट जिहड़ी कि शुरू होने वाली है महज कुछ ही मिनट बचे ने, पर हाले तक कोई भी राजनीतिक आगू है जिहड़ा कि इत्थे नहीं पहुँचे है। तो मनदीप सिंह मन्ना इत्थे पहुँचे हुए ने, उन्हां नाल भी गलबात करांगे। तो मनदीप सिंह मन्ना जी इत्थे पहुँचे हुए ने, उन्हां नाल भी गलबात कर लैंदे आ। मन्ना जी ਡਿਬੇਟ 'ਚ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜੀ। ਅਰੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣਾ। ਮੇਰਾ ਬਹਿਸ ਕਰਨਾ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਐਡਾ ਲੈਵਲ ਹੈ, ਨਾ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਸੀ ਐੱਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰੇ। ਮਤਲਬ ਜਿਹਨੇ ਭੱਜਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰੇ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੋਦੀ ਬਹਿਸ ਕਰੇ। ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪੋਤਿਆਂ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸੁਝਾਅ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਚੱਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਬਾਹਰ ਹੀ ਰੋਕਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੋ, ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ। ਮੀਡੀਆ ਤੋਂ ਕਾਹਦਾ ਖਤਰਾ? ਖਤਰਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਮੀਆਂ ਪੇਸ਼ਣੀਆਂ ਦੱਸਣੀਆਂ ਨੇ। ਹਰ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲਾ ਵਿਕਾਊ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ ਚਾਰ ਸਵਾਲ ਕਰੂਗਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਿੰਤੂ ਪਰੰਤੂ ਖੜੇ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਅੰਦਰ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਫੌਜ ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੁੱਟ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਰੇਪ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦਿਓ। ਥੱਲਿਓ ਕਹੀ ਜਾਣਗੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ। ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ, ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਕੀੜੇ ਮਕੌੜੇ, ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਭੇਡਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਇਹਨੂੰ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਐਮ ਇਮਾਨਦਾਰ। ਥੱਲੇ 116 ਦੇ 16 ਚੋਰ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਏ, ਜਿੰਨੇ MLA, ਕਿਹਦਾ ਕਿਹਦਾ ਸਕੈਂਡਲ ਲੈਣਾ? ਮੈਂ ਚੈਲੇਂਜ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ MLA ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 2 ਫਰਵਰੀ ਜਿਹੜੀ 2022 ਹੈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਰੈਸ ਸੈਂਸ ਵੇਖ ਲਓ, ਵੀ ਉਹ ਕੱਪੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਰੁੱਕ ਬ੍ਰਦਰ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੈਂਟ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਹ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਕਿੱਥੋਂ ਫਿਰ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਮਸ਼ੀਨ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਯਾਰ? ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਹੇ ਸੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਮੀਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਅਤੇ ਪੈਂਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੈਸ। ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਾ ਨਿਤਾਰਾ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਣਾ ਸੀਗਾ ਅੰਦਰ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣਾ। ਅੱਜ ਇੰਨੀ ਪੁਲਿਸ, ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਡਿਬੇਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਰਚਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਯਾਰ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ, ਮੈਂ ਚੈਲੇਂਜ ਨਾ ਕਿੰਨਾ, 10 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਖਰਚਾ ਹੋਊਗਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦੀ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਪਾਓ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਕਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਟਾਈਮ ਤਬਾਹ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ CM ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਸੀ। ਕਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਦੱਸੋਗੇ, ਕਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਲੈ ਕੇ? ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜੀ। ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 50,000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਲਿਆ, 3 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਦਾ ਅੱਗੇ ਕਰਜ਼ਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਜ਼ਾ ਲਓ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। 50,000 ਕਰੋੜ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ 5 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਦਾ ਵੀ ਕਰਜ਼ਾ ਲਓ, ਉਹਦੇ ਬਦਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਿਓ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਨਅਤ ਦਿਓ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੀ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਓ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਕੋਲ 25 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਉਹ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਉਹ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੁਸੀਂ ਕਰਜ਼ਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ ਲਿਆ? ਜਹਾਜ਼ ਖਰੀਦਣ ਦਾ? ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਇੱਥੋਂ ਚੜੋ ਅਤੇ 99 ਨਾਲ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਰਹਿਣ ਹੀ ਇੰਨਾ ਕੁ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ? ਜਹਾਜ਼ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀਗਾ? ਤੁਸੀਂ 24 ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਹੋਰ ਨਵੇਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੈਬਨਿਟ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਰੈਂਕ ਦੇਣਾ, ਕੋਈ ਰੀਅਲ ਸਟੇਟ ਤੋਂ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਮੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਰਿਆਨਾ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ 'ਚੋਂ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਿਰਫ ਸਾਮੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਲਈ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਰਚਾ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨਾ? 25-25 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਮੰਥਲੀ ਖਰਚਾ, 20-20 ਉਹਨੂੰ ਗਨਮੈਨ ਮਿਲਣਗੇ, 12 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਉਹਦੀ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲੂਗੀ ਜੇ 50,000 ਵੀ ਤਨਖਾਹ ਹੋਵੇ ਤਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਵਾਲ ਨੇ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਸਵਾਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੇ ਗਏ ਨੇ। ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਮੰਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵੀ ਗਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੁਰਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਐਂਟਰੀ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਹ ਲੁਧਿਆਣਾ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਉਹ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹੈ, ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤਮਾਮ ਵਿਧਾਇਕ ਅਤੇ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕਰਪਸ਼ਨ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਸੰਦੀਪ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਸੰਦੀਪ,
की लगता जिवें सस्पेंस लगातार बरकरार सीगा पर पंजाब बीजेपी के प्रधान सुनील जाखड़ के वालों कहा गया सीगा तो एक बार तस्वीर तुम दिखा दें हाँ तो ता मान साहब थोड़ा अपना संगरूर मंगता है जवाब तो डीएसपी सेखो इतने पहुंचे ने चोर ठग नहीं आए पंजाब आया पंजाब अपने सवाल मंगता है सानू डिबेट में शामिल होने का मौका दिता जाए असं चाहते हैं सारे के सारे लोग जोड़े आए हैं सारे मुद्दे के जोड़े ये है असं ठीक कहने कि यह कर पर जो नशे के मुद्दे है या होर मुद्दे है बिल्कुल वक्त वक्त जी जथेबंदियां ने इतने पहुँच रही ने कुछ जथेबंदियां हक के पहुँच रही तो कुछ जड़ियाँ कि विरोध के पहुंचदिया हुई नज़र आ रही ने तो लगातार लोग ने जोड़े कि इतने पहुँच रहे हैं तो महज कुछ ही मिनटों का जरा कि समा बाकी बचा था मेरे ना मेरे सहयोगी संदीप ने संदीप जिम्मे आप गल कर रहे कि बीजेपी के प्रधान सुनील जाखड़ जरूर उन्होंने कहा गया कि मैं आवागा चाहे अंदर एंट्री हो चाहे ना हो पर हूँ की लगता महज कुछ ही मिनट बचे ने कि आने या नहीं आने देखो लगातार जरा सेहत सोशल मीडिया गल चल रही है हर सियासी पार्टी ना कर रहे क्योंकि थोड़ी देर पहला ही कीरतपुर साहब तो लाइव हो रहा प्रताप सिंह जी प्रताप सिंह जी उन्हें भी ना करती आने वास्ते तुम दस दी कि जोड़े जाखड़ साहब की हूँ जी संभावना आन की बहुत हो मंशा विचकार ही है चांस घट लग रहा कोई जिस तरह का माहौल बनया है लुधियाने का महाडिबेट का लेकिन तुम दस दी हिम्मत जी कल जो लुधियाना जुड़े थे जाखड़ साहब तो बिल्कुल स्पष्ट किया उन्होंने भी जो मर्जी हो जाए मैं हर हालत में महाडिबेट में अपना हिस्सा जरूर बनूंगा कोई दूजी सियासी पार्टी आवे चाहे ना आवे लेकिन कितना ना कि जो श्रोमणी अकाली सब तो पहला दरकिनार किया इस महाडिबेट का लेकिन मैं समझता भी जिम्मे श्रोमणी अकाली दल की गल की अकाली दल के आगू बिक्रम जिठिया के वालों साफ तौर पर मना करते भी अकाली दल का कोई भी आगू नहीं पहुंचेगा पर हरीश राय टांडा लुधियाना तो आगू ने अकाली दल के सीनियर आगू ने पर वो इतने पहुंचते हुए जरूर नजर आए पुलिस नाल बहस बसी है वो अंदर जाने की कोशिश भी की उन्होंने पर जो अकाली पार्टी ने समूह लीडरशिप ने मना करता कि साड़ा बिल्कुल दरकिनारा तो हरीश राय टांडा इतने आना उन्होंने की अलग हुई मंशा होगी ये उन्होंने पता होगा लेकिन कित ना कि सियासी पार्टियां का इस महाडिबेट भाग लेना बहुत जरूरी सी क्योंकि ये हमेशा सियासी पार्टी जी करती थी भी नशे के मुद्दे से चिट्टे के मुद्दे से लॉ एंड ऑर्डर स्थिति एक मौका से हर सियासी गल है एक्स वार की गल करिए एक्स वार लगातार चलती है कभी सीएम मान के वालों एक्स किया जाता है जा विरोधी पार्टिया के वालों उन्होंने वालों एक्स करके कोई ना कोई जानकारी दी जाती है चाहे फेसबुक के जरिए यूट्यूब के जरिए वक् वक् सोशल मीडिया के माध्यम के राही एक दूजे के उत्ते जे कि सवाल ने चुके जाते हैं पर कि लगता नहीं सी कि इस मंच के उत्ते इकट्ठे होना चाहिए सी पंजाब डे अज कल्ले पंजाब दी नहीं बल्कि जिथे भी पंजाबी वसते हैं चाहे पूरे देश भर की गल करिए विदेशों की गल करिए हर एक पंजाबी की निगाह अज पंजाब इस डिबेट के उत्ते टिकी हुई है विदेशों के लोगों ने कोरीडोर भी बुक कराए हुए हैं इस डिबेट को देखने के लिए पर कि लगता नहीं सीगा विरोधियों के वालों इतने पहुँच रहे जेकर उन्होंने कोई सवाल सके सरकार रखते तो गलबात करते यही मौका से मैं तुम पहले ही अर्ज किया हिम्मत जी एक मौका से पंजाब की सियासी पार्टी यही एक मौका से जोड़े पंजाब जोड़े मेन भगत मुद्दे से वह एक हल होंगे एक स्टेज पर आके हल हों क्योंकि बार बार भगवंत मान ट्वीट किया जाता है पंजाब सरकार एलीगेशन आई जाती थी लेकिन श्रोमणी अकाली कोई भी पार्टी चाहे बीजेपी पार्टी हमेशा पिछे वर्ग किए थी लेकिन यह बहुत वड्डा मौका से मैं लगता है ये मौका सियासी पार्टी ने खो दिता है लेकिन ये बहुत वड्डा मौका से पंजाब मैं दस दी कि पंजाब की गल करते पंजाब की 3.25 करोड़ जी आवाम हैगी अज इस महाडिबेट देखने घर च बैठी सी क्योंकि ये मुद्दे से जो 4 मेन मुद्दे से नशे लैके एस वाई मुद्दे लैके पानी लैके तो कुछ छोटे दो मुद्दे से वो खा सके लॉ एंड ऑर्डर स्थिति लगे लगता कि डिबेट का हल कोई निकलता हुआ नज़र आएगा इस डिबेट तो बाद देखो जो हूँ तक हालात है कुछ समा ही रह गया कुछ सैकेंड मिनट बाकी रह गए 12 बजे जो टाइम दिता गया सियासी पार्टी से ना आना और कला मानसिक थे होना तो कि डिबेट करेंगे ये भी एक बहुत बड़ा एक प्रश्न चिन्ह सीएम भगवंत मान हूँ विरोधियों से होर हमलावर हो जाएंगे बिल्कुल ये बहुत बड़ा मौका से मैं पहली गल की भी सियासी पार्टी मौका खोता था कितना ना कि पंजाब वास्ते एक बहुत बड़ा एक दिन से मैं पंजाब बोलता एक बहुत बड़ा दिन से आने वाला समा ये सियासी पार्टियों वास्ते एक दिन याद भी रखे गए एक बार तस्वीर मैं कहाँगा रोहित नूं अपने सहयोगी की तस्वीर दिखा दी जान जिथे कुछ लोग इतने डिबेट के हिस्सा लैन के लिए पहुंचे ने तो उत्थे ही कुछ लोग ने जिहड़ा कि विरोध करन दे लई भी पहुंचे ने तो सीधियां तस्वीर थोड़े नाल सांझियां कर रहे हैं पी ए जू लुधियाना तो तस्वीर तुसीं देख सकते हो कुछ
जिहड़ा कि इत्थे विरोध करदे होए भी नज़र आ रहे हैं, तो आपो आप जिहड़े कि सवाल ने उन्हां दा जिहड़ा कि जवाब लैंदे होए जरूर नज़र आ रहे हैं। तो पुलिस के नाल झड़प दीआं तस्वीरां भी थोड़े नाल साझियां कर रहे हाँ। तो अंदर जाण दी कोशिश है की जा रही है, पुलिस दे वल्लों रोकिया जिहड़ा कि जा रहा है। सीधिया तस्वीर थोड़े साझिया कर रहे हैं, पुलिस के नाल गलबात है जिहड़ी की जा रही है। तो अंदर जाने की जिहड़ी कोशिश है वह की जा रही है। तो नाल दी नाल विरोध पंजाब पुलिस के नाल जिहड़ी गलबात है वह भी की जा रही है। तो कुछ लोग अरैसट भी जिहड़े किए गए हैं पुलिस के वलों जो विरोध कर रहे थे। तो सीधिया तस्वीर तो पी ए जू लुधियाना तो साझिया कर रहे हैं। तो तस्वीर थोड़ा साझिया कर रहे हैं पी ए जू लुधियाना के बाहर दिया जिथे महा डिबेट है जिहड़ी कि कुछ ही मिनटों के शुरू होने वाली है। तो जिथे कुछ लोग हक के पहुंचे ने तो उत्थे ही कुछ लोग ने जिहड़े कि विरोध के लिए भी पहुंचे ने, मनदीप मन्ना भी इत्थे पहुंचे सीगे अपना अपने कुछ सवाल लैके, तो उन्होंने वालों भी कुछ सवाल जिहड़े के गए हैं। हालांकि ये जरूर उन्होंने वालों कहा गया कि भगवंत मान जिहड़े ने जरूर ईमानदार नज़र आ रहे हैं, पर उन्होंने जिहड़े कि थले MLA की गल करिए जां फिर मंत्रियों की गल करिए तो उन्होंने उत्ते जिहड़े कि सवाल चुकते हुए जरूर जिहड़े कि नज़र आ रहे हैं। कुछ शिवसेना आगू भी इत्थे मौजूद ने, उन्होंने भी गलबात कर लैंदे आ। चड्डा जी किवें देखदे हो जिहड़ी महा डिबेट रखी गई सी लुधियाना दे विच, तां विरोधी पार्टियां दा कोई भी आगू आउंदा होइआ इत्थे नज़र नहीं आ रहा, तुसीं इस बारे की कहना चाहोगे? देखो माड़ी गल है, एक पंजाब सरकार का अच्छा उपराला है पंजाब के मुख्यमंत्री साहब ने कि चंगी सोच के नाल पंजाब के मुद्दे लैके इतने एक महा डिबेट रखी है। तो विरोधी धिरों सारिया मतभेदा एक साइड पर रख के पंजाब के भले के लिए पंजाब के लोगों की आवाज़ बुलंद करते हुए इतने आना चाहिए। तो जिहड़ियां भी पंजाब दीआं कुछ जिहड़ियां साडियां समस्यावां जिहड़े पंजाब दीआं परेशानियां लोगों दीआं उन्होंने हल कढ़न दे लई सांझे तौर पर कोई इतने पॉलिसी बनानी चाहिए, चाहे वह SYL है, चाहे पंजाब नशाखोरी वध रही है या गैंगस्टरवाद वध रहा या होर जिहड़ियां पंजाब दीआं अहम मुश्किलां उहदे समाधान दे लई उहदे लई हल पाउण दे लई इत्थे अज्ज सारिआं नूं इकट्ठे होना चाहिए। ये विरोधी धिरां दा इत्थे ना आना मैं समझदा बड़ी मंदभागी गल है। इस तो यह साफ जाहिर होंगे कि पंजाब के प्रति वो किन्ने हितैषी ने, जे इतने साझे तौर पर आईए ता ही कोई मसले का हल हो सकता। चड्डा जी सोशल मीडिया के उत्ते कोई फेसबुक के जरिए कोई एक्स के जरिए हर एक पार्टी के आगू एक दूजे के उत्ते सवाल कसते हुए नज़र आ रहे, ये उन्होंने को मौका सगा भगवंत मान भी सामने बैठे होने से, तो बाकी विरोधी पार्टिया के आगू भी जे कि एक मंच से इकट्ठे होने से कि लगता नहीं इतने इकट्ठे हो के जो कट्टी कट्टा एक बार कढ़ लेना चाहिए सर। देखो पता नहीं किस चीज़ का डर भैव है, जे इत्थे खुला सद्दा दिता गया चलो इत्थे बेशक ही पता लग्या भी पासपोर्ट का सिस्टम बनया भी इत्थे हर किसी की एंट्री नहीं है, चलो एक प्रोटोकॉल भी है कि सिक्योरिटी पक्षों भी है भी कोई भी CM है उसकी सिक्योरिटी भी इन्हां दी जरूरी है, लेकिन जे खुला सद्दा दिता गया तो मैं समझदा सारिया पार्टियां नूं एकजुट होकर आना चाहिए। असीं भी आए हैं बेशक सानू अंदर नहीं जान दिता गया, असीं तुहाडे मार्फत नाल अपनी गल रख रहे हैं। की सवाल ने तुसीं की सवाल लैके इत्थे पहुंचे सी? देखो साडी तां CM साहब नूं इस डिबेट के माध्यम नाल इक्को एक बेनती है कि पंजाब का व्यापारी वर्ग जिहड़ा वो तुहाडे वल उड़ीक रहा तुहाडी राह देख रहे हैं, जिहड़े व्यापारी ने जिहड़े पंजाबियों ने तुहाडे ते विश्वास जता के रवायती पार्टियों नूं पछाड़ के तुहानूं एक एड्डे वड्डे बहुमत दे नाल लिआंदा, अज उस व्यापारी वर्ग की बांह फड़न लई तुहानूं अगे आना चाहिए। नकोदर च देखो टिमी चावला का फरौती मंगण तों बाद कतलेआम कर देना, बठिंडा बंद पिया व्यापारियों के नाल जिहड़ा बार बार कतलेआम कर देना, उस तों बाद परिवार के नाल तुसीं संवेदना नहीं व्यक्त करनी, परिवार के नाल खड़ना नहीं, व्यापारी वर्ग के नाल नहीं खड़ना, कोई ऐसी पॉलिसी नहीं व्यापारियों की सुरक्षा लई लैके आनी जिहदे नाल व्यापारी फ्री हैंड होके बिना किसी डर भय तो व्यापार कर सके, रोज़ कमा के रोज़ खाने वाला व्यापारी जे इस डर नाल जीए कि पता नहीं किस वेले की हो जाना, तो मैं समझदा पंजाब के हितैषी च नहीं है। गल CM साहब नूं असीं यही मंग करना सी भी इस वल ध्यान देने की लोड़ है, लोगों के सारे मसलों वल तुहानूं भी सारे एक तबके के CM नहीं हो सारे तबकों के CM हो तुसीं। बिल्कुल जिहड़ा कि व्यापारी वर्ग की जिहड़ी कि मंगा ने वो भी रखते हुए नज़र आए ने, तो नाल दी नाल विरोधियों उत्ते भी तांजरे जिहड़े कसदे हुए नज़र आए ने। शिवसेना दे आगू उन्होंने वालों कहा गया कि एक मंच ते इकट्ठे होण दा जिहड़ा कि एक मौका सीगा विरोधियों के वलों, तो उन्होंने चाहिए सीगा एक मंच ते इकट्ठे होंदे तां जो जिहड़ा रोज़ का कट्टी कट्टा वो कढ़ लैंदे, पर कोई भी सियासी पार्टी का आगू जिहड़ा कि इत्थे पहुँचता होया नहीं नज़र आई है। किसान जथेबंदियां इत्थे पहुँचियां ने, सबका DSP बलविंदर सेखों इतने पहुंचे ने, शिवसेना के आगू इतने पहुंचे ने, मनदीप सिंह मन्ना अमृतसर तो भी इतने पहुंचे ने, पर हालांकि किसी को अंदर जाने की जिहड़ी इजाजत है वह पुलिस के वलों नहीं दी गई, पर विरोधी जिहड़े कि इंतजार है वह सरकार के वलों जरूर किया जाना। तो हुण
तस्वीर अहम होने वाली ने, डिबेट है जी कि शुरू होने वाली है, तो देखना होगा कि तस्वीर निकल के सामने आदि ने, तो डिबेट के सीटा जरा कि निकल के सामने आता है। कैमरा परसन रोहित हिम्मत सिंह दिकपाल दैनिक सवेरा लुधियाना।